Hello children, how are you all? I hope all of you are fine and taking good care of yourselves and your families. I welcome all of you back to the class, to your English class. And before starting, let us all pray for one another. Let us all keep each other in our prayers and pray that whoever is battling the virus may get well very soon. There are many children, there are many families who have lost their loved ones. And losing a loved one is very painful, right? So let us all pray for each other and keep each other in our prayers. Because only and only God can save us at this point. Can save us from this virus, the black fungus, everything, right? So we should all keep God in our prayers. Every time we should all pray for one another, not only for ourselves, we should pray for each other as well. Because this is a very tough time. With a positive note, let us start our class and let us pray. Let us just prayers. Prayers can help us. And when we say that we hope all of you are fine or we pray for you, it means that we love you and we want you all to be well. We want you all to be safe. We want your families to be safe. We want happiness for all of you. And we hope that while we pray for you, you also pray for us, because everyone is suffering some way or the other. Everyone is a sufferer right now. And only God can save us. So we should all continuously pray and keep God in our prayers. So children, I welcome you all to your English class. After the long holidays of almost 10 days, let us all start with the classes. So class 6, that now as we have done two chapters of English grammar, that is the first chapter and the second chapter, the sentence and nouns, we will start with the first chapter of our English Gulmohar book, that is Meeting Susan. Okay, so this is kind of a story, the story of a small boy. This story is written by Sir Michael Morpurgo, and he was an English author, he was a poet, and he was a playwright. Okay, author means a person who writes stories. Okay, poet is a person who writes poems, and playwright is a person who writes plays. What are plays? नाटक जिसको इंग्लिश हिंदी में कहते हैं, ठीक है. सो ही वॉज अ पर्सन एंड ही इज़ बेस्ट नोन, सर माइकल मॉरपुर्गो द ऑथर ऑफ द स्टोरी, ही इज़ बेस्ट नोन फॉर हिज वर्क्स फॉर चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के लिए, बच्चों के लिए उन्होंने काफ़ी सारे नॉवेल्स वगैरह लिखे हैं. ओके, सो द स्टोरी इज़ एन इंटरेस्टिंग वन एंड आई होप दैट ऑल ऑफ यू मस्ट हैव गॉट योर बुक्स. Before getting into the video, I want you all to stop the video here and read this chapter. Okay, once you read this chapter, once you go through the meanings, then you will be able to understand the explanation better. Okay, explanation zyada acche se samajh jayega agar aapne ye chapter padh rakha hoga. Theek hai, to I hope all of you have got your books by now, and those who have not got, it's a request that you all get your book soon, children. I know there are so many problems. The lockdown is there and the virus is like spreading so fast. I can understand everything, but if you get your books, it will be beneficial for you, because after this, when the summer vacation starts, you will get the homework and all. So there could be many things, right? So if you get the books when by now, then you will be able to keep your studies going easily and properly. Okay, so now you can pause the video here and read the chapter, then we will discuss the chapter. I will tell you the summary of the chapter. Okay, and children, if you want the detailed explanation of this chapter, like line by line explanation, then you can go down in the playlist of my videos and on my channel. And you can see there's a detailed explanation also. It should be in 3 or 4 parts. Okay, it is quite an old explanation. So you can see those videos. There you will get the line by line explanation. Right now, I'll be telling you the summary. Okay, so as far as this chapter is concerned, there's a young boy. His name is Yannick. Okay, he's not very grown up. Okay, he might be under...
his age is although not mentioned, but according to the things that he does, he might be under 10 years of age, 10 to 15 years. Okay, इससे ज़्यादा उसकी एज नहीं होगी, most probably within 10 years, because स्टोरी में तो एज नहीं दी है, but the things that he does, it's like of a child. Okay, so what happens, there's this boy, his name is Yannick, and one day he is turning through the album of his mother. वो अपनी मदर के पास जो एल्बम होता है उससे फ्लिप कर रहा होता है, तो उसे वो देखता है कि एक जगह है, द नेम ऑफ दैट प्लेस इज प्रोविंस. ओके, नाउ व्हाट इज प्रोविंस? प्रोविंस इज द नेम ऑफ अ प्लेस विच इज इन साउथ ईस्टर्न फ्रांस. ओके, तो फ्रांस में एक जगह है एंड इट इज़ फेमस फॉर इट्स सीनरी, बहुत खूबसूरत सीनरी है वहाँ पे प्रोविंस पे. ओके, so he just turns through the pages, he flips through the pages of the album and he sees some pictures of province. Now he's mesmerized, he's very happy to see those pictures, he's kind of excited, he wants to go there, and his uncle lives there. Okay, his uncle lives in province with his family, so he gets a chance to go there, to go to province. Okay, he gets a chance to go to province and help his uncle with the in work, and he can stay for some days over there. Okay, so he is happy. Okay, so in province there are certain incidents that happen. So what are the incidents we will read in the story, we will get in the story? Okay, so what happens that Yannick, he goes to live with his uncle, and the name of the uncle is Uncle Bruno. Okay, uncle's name is Bruno. He has a daughter. Her name is Amandine. तो यानिक का क्या करता है, यानिक का काम ये है कि वो इन में जाके अपने अंकल की हेल्प करता है. He helps his uncle with the works of the inn. So what is an inn? Inn is a place, is a kind of a small restaurant that is located in a village. जैसे हमारे cities में बड़े restaurants होते हैं, hotels होते हैं, वैसे ही villages में inns होते हैं, where people go to eat and dine in. Okay? Such kind of place. So what happens that Yannick helps Uncle Bruno with the inn work, and one day what happens that Amandine, she's the cousin of Yannick, right? So she tells Yannick that do everything very properly, do everything finely, बहुत अच्छे से आज काम करो, and because the best customer of the inn is to visit the inn today. Best customer आने वाले हैं आज इन पे, तो आज इन का सारा काम एकदम perfect होना चाहिए, कोई गलती नहीं होनी चाहिए. Okay, so Amandine tells this to Yannick. So what happens that Yannick is excited that कौन है ये, कहाँ से आने वाले हैं. Yannick asks Amandine, Yannick Amandine से पूछता है, तो Amandine बताती है कि he lives in the village chateau. So what is a chateau? Chateau is a place like a castle kind of, the big house that is located in the village. It is kind of a castle. Okay, एक castle जैसा होता है. So बहुत बड़ा सा घर, बंगलो या कैसल आप कह सकते हो, ठीक है. सो Amandine बताती है कि ही इज़ द बेस्ट कस्टमर एंड ही लिव्स इन द विलेज शैटो. सो Amandine आस्क्स, सॉरी यानिक आस्क्स Amandine कि व्हाट इज़ ही फेमस फॉर, बट Amandine जो है वो गुस्सा जाती है. यानिक Amandine से पूछता है कि वो किस लिए फेमस है, वाई इज़ ही फेमस एंड वाई इज़ ही द बेस्ट कस्टमर. तो Amandine गुस्सा जाती है, झल्ला जाती है, शी इज़ अनॉयड एंड शी टेल्स Yannick कि यार तुम कितने क्वेश्चन पूछते हो, यू ओनली आस्क क्वेश्चंस, देर आर सो मेनी क्वेश्चंस यू आस्क एंड जस्ट गो अवे, डू द वर्क दैट इज टोल्ड टू यू. ठीक है, तो Yannick कर लेता है, फिर ही इज क्वाइट एंड ही डज द वर्क. ओके, सो व्हाट हैपेंस दैट Yannick एक स्पेशल काइंड ऑफ अ डेजर्ट बनाता है, दैट इज कॉल्ड क्रेम ब्यूले. What is a dessert? The sweet dish that you have at the end of the dinner. Okay, that is called a dessert. Okay, so Yannick एक special type का dessert बनाता है, that is called the creme brulee. Okay, ये एक French नाम है dessert का, जैसे हमारे यहाँ हिंदी में भी have rasmalai, rasgulla, gulab jamun, all these things, halwa and all. So there in France they have a dessert known as creme brulee. Okay, so Yannick बनाता है एंड जो स्पेशल कस्टमर आए रहते हैं उन्हें वो डेजर्ट बहुत पसंद आता है. ही ईट्स द डेजर्ट एंड Yannick इज़ हैप्पी अबाउट इट. Yannick इज़ हैप्पी कि उन्होंने वो डेजर्ट खाया. ओके, सो आफ्टर द स्पेशल कस्टमर्स, आफ्टर दे लीव द इन,
खा पी के जब चले जाते हैं तो जो टेबल होता है उस पर एक पेपर की टेबल क्लॉथ बिछी हुई होती है, इट्स अ पेपर टेबल क्लॉथ. ओके, सो यानिक जस्ट पुल्स आउट द पेपर टेबल क्लॉथ, क्रशेस इट एंड थ्रोज इट इन द फायर. ओके, तो यानिक क्या करता है, पेपर की टेबल क्लॉथ होती है एंड उसे उठा के क्रश करके फेंक देता है. एंड ही इज द बिकॉज पेपर की टेबल क्लॉथ है उस पर दोबारा तो खा नहीं सकता कोई, सो अ न्यू पेपर टेबल क्लॉथ विल बी सेट ऑन द टेबल. ओके, सो वॉट हैपन्स दैट यानिक जो पुराना वाला पेपर टेबल क्लॉथ होता है उसे क्रश करके फायर में फेंक देता है. ठीक है, दिस मच इज क्लियर आई होप. फिर क्या होता है कि अमांडीन जो है एकदम यानिक के बगल से भागती हुई उस फायर प्लेस के पास जाती है. एंड टोंग्स, टोंग्स इज अ थिंग लाइक चिमटा जैसे हम कहते हैं, ठीक है, हिंदी में व्हाट वी कॉल चिमटा दैट इज कॉल्ड टोंग्स इन इंग्लिश. ओके, सो टोंग्स उठा के वो पेपर निकालने की कोशिश करती है उस फायर प्लेस से. ठीक है, बट इट इज़ टू लेट लेट, द पेपर इज ऑलरेडी कम्प्लीटली बर्न, पेपर जो है पूरी तरह से जल चुका होता है. देन अमांडीन कम्स टू यानिक एंड शी शाउट्स एट हिम दैट व्हाट अ सिली बॉय यू आर एंड व्हाई डिड यू थ्रो द टेबल क्लॉथ, यू नो ही वॉज द बेस्ट कस्टमर ऑफ द इन एंड ही इज़ अ वेरी फेमस पेंटर एंड वेन एवर ही लाइक्स वॉट ही ईट्स एट द इन ही ड्रॉज अ पेंट ही मेक्स अ ड्रॉइंग ऑन द टेबल क्लॉथ फॉर डैडी, फॉर पापा मीन्स फॉर हिज फॉर हर फादर दैट इज अंकल ब्रूनो. ओके, तो अमांडीन कहती है कि तुमने टेबल क्लॉथ क्यों फेंक दिया, तुम पागल हो, यू आर सिली बॉय, तुम्हें पता नहीं है कि वो फेमस पेंटर हैं और जब भी वो यहाँ आते हैं उन्हें खाना पसंद आता है, तो वो फादर के लिए एक ड्राइंग बना के जाते हैं पेपर टेबल क्लॉथ पे. नाउ फादर विल बी वेरी एंग्री. ओके, सो वाइल अमांडीन इज शाउटिंग एट यानिक, ऑल द कस्टमर्स ऑफ द इन दे स्टे साइलेंट, एकदम चुप हो जाते हैं सब लोग एंड एवरी वन इज लुकिंग एट अमांडीन एंड यानिक. तब तक अंकल ब्रूनो आते हैं और वो थोड़े गुस्से में लगते हैं. अंकल ब्रूनो इज़ अ जोवियल पर्सन, जोवियल मीन्स इज अ पर्सन हु इज़ ऑलवेज काइंड ऑफ हैप्पी, ही इज़ इन अ गुड मूड ऑलवेज. ठीक है, बट व्हेन ही कम्स टू अमांडीन एंड यानिक ही इज़ क्वाइट एंग्री. नाउ इज़ ही एंग्री एट द बर्न टेबल क्लॉथ, लेट्स सी. सो वट हैपन्स दैट अंकल ब्रूनो आते हैं, ही आस्क्स अमांडीन कि क्या तुमने यानिक को बताया था कि जो स्पेशल गेस्ट हैं जो आ रहे हैं, ही वुड ड्रॉ ड्रॉइंग, ही वुड मेक अ ड्रॉइंग ऑन द टेबल क्लॉथ इफ ही लाइक्स. सो यानिक इस पॉइंट पे उसको लगता है कि अमांडीन शायद झूठ बोलेगी कि हाँ मैंने बताया था, बिकॉज एज इन द बिगनिंग ऑफ द स्टोरी वी सॉ व्हेन यानिक आस्क अमांडीन कि वो क्यों फेमस है, देन अमांडीन जस्ट इग्नोर्स द क्वेश्चन एंड शी डज नॉट आंसर हिम. तो यानिक को ऐसा लगता है कि अमांडीन वुड लाई, वाई, बिकॉज शी मस्ट बी अफ्रेड ऑफ गेटिंग स्कोल्डेड बाय अंकल ब्रूनो, बट शी सेज शी स्पीक्स द ट्रूथ एंड शी टेल्स दैट नहीं मैंने नहीं बताया था. सो वॉट हैपन्स दैट अमांडीन टेल्स हर फादर, टेल्स अंकल ब्रूनो दैट नो आई हैड नॉट टोल्ड यानिक. तो अंकल ब्रूनो अमांडीन पे गुस्साते हैं कि सो वाई आर यू शाउटिंग ऑन यानिक फॉर अ फॉल्ट दैट इज़ योर्स, तो तुम अपनी गलती के लिए यानिक पे क्यों चिल्ला रही हो, इट इज़ नॉट यानिक्स फॉल्ट, यानिक डिड नॉट न्यू, यू डिड नॉट टेल हर. सो अमांडीन इज सैड एंड अंकल ब्रूनो आस्क्स अमांडीन टू से सॉरी टू यानिक. सो अमांडीन से सॉरी टू यानिक एंड दिस थिंग इज ओवर नाउ. ओके, देन वॉट हैपन्स दैट वाइल यानिक इज इन द बाथरूम एंड कम्स आउट ऑफ द बाथरूम, he sees that Amandine is crying. Okay, Yannick was in the bathroom, he comes out of it and he sees that Amandine is crying, she is sobbing. So Yannick says sorry to Amandine, to which Amandine says why are you sorry, it was my fault, it's just that I hate it when father is angry with me. So Amandine loves her father a lot and she says that mujhe nahi acha lagta jab father gussa hote hain, when uncle Bruno is when Bruno, Amandine's father, he's angry with Amandine. Okay, so what happens that Yannick says that okay, but Yannick loves Amandine a lot. All of them love each other. They are all family. So what happens that Yannick thinks कि मैं कुछ ऐसा करूँगा जिससे सबका गुस्सा शांत हो जाए. ठीक है, तो क्या होता है कि ये Yannick रात में जगा रहता है, ही थिंक्स कि मैं क्या कर सकता हूँ, मैं कैसे सबको हैप्पी कर सकता हूँ वापस से. देन सडनली एन आइडिया स्ट्राइक्स हिम एंड ही इज़ रेडी फॉर इट.
Okay, so the next morning when he was about to go for his regular walk on the walk that he goes on usually in the hills, okay, he does not go to the hills and instead he goes towards the village chateau. ठीक है, वो शैटो की तरफ चला जाता है. वाई? बिकॉज अमांडीन हैड टोल्ड हिम कि शैटो में कौन रहता है, वो फेमस कस्टमर रहते हैं, बेस्ट कस्टमर रहते हैं. ओके, सो यानिक गोज टूवर्ड्स द शैटो एंड शैटो की गेट्स जो हैं वो क्लाइंब कर लेता है. ठीक है, गेट होती है शैटो की, जो घर होता है उसका गेट होता है, उसको चढ़ जाता है, उस पर क्लाइंब कर लेता है एंड ही एंटर्स द शैटो. नाउ देयर्स फॉरेस्ट. ओके, फॉरेस्ट एरिया, बहुत घने घने पेड़ है वहाँ पे. तो वो जाता है अंदर, अकेले ही बच्चा ही होता है एंड ही गोज देयर. सो ही सीज दैट समवन इज सिटिंग ऑन द स्टेयर्स एंड ही इज पेंटिंग. सो ही इज़ हैप्पी टू सी दैट चलो फाइनली जिनके पास आए थे वो मिल गए. ओके, सो क्या होता है कि वो जाता है बट ही गोज वेरी स्लोली, बट समहाउ ही द मैन सिटिंग ऑन द स्टेयर्स ही कम्स टू नो दैट समबडी इज़ देयर, कोई आया है एंड ही लुक्स अप. नाउ चूंकि वो धूप में बैठे होते हैं, जो स्टेयर्स पे बैठे होते हैं, ही जस्ट पुट्स इट्स हिज हैंड लाइक दिस. जैसे अचानक से हम लोग अंधेरे से कहीं धूप में जाते हैं, सो वी रेज आर हैंड लाइक दिस टू अवॉइड द लाइट गेटिंग इन टू द आईज. राइट, सो वो जो पेंटर होते हैं, जो बैठे होते हैं स्टेयर्स पे, ही ऑल्सो पुट्स हिज हैंड लाइक दिस एंड ही सीज यानिक एंड ही आस्क्स व्हाट हैपेंड. सो यानिक टेल्स हिम, यानिक सीज दैट ही इज अ मैन, एन ओल्ड मैन. And he's quite older than the man he looked he saw at the inn. Okay, मतलब इन पे जो आए थे वो थोड़े कम ओल्ड लग रहे थे, लेकिन जो यानिक के सामने बैठे हैं वो काफ़ी ज़्यादा ओल्ड लग रहे हैं. बट ही थिंक्स ओके. नाउ वट हैपन्स दैट यानिक टेल्स हिम द एंटायर स्टोरी. सो वट हैपन्स दैट यानिक टेल्स दैट मैन, दैट पेंटर, द एंटायर स्टोरी. वो पूरी बात बताता है उनको कि आपने पेंटिंग करी थी और मैंने उसे फायर प्लेस में फेंक दी और अमांडीन रोने लगी. ही टेल्स एवरी थिंग. ओके, ही टेल्स द एंटायर स्टोरी टू दैट मैन एंड दैट मैन इज लाइक ओके आई विल ड्रॉ अनदर पेंटिंग फॉर ब्रूनो. सो दैट मैन, दैट पेंटर, दैट फेमस पेंटर, ही इज़ लाइक कि ठीक है मैं एक और पेंटिंग बना दूंगा ब्रूनो के लिए, देर इज़ नो प्रॉब्लम. ओके, सो वॉट हैपन्स दैट ही सेज दैट वॉट वुड ब्रूनो लाइक, ब्रूनो को कैसी पेंटिंग पसंद है. बट देन ही चेंजेस द टॉपिक एंड ही से छोड़ो ब्रूनो को हटाओ, तुम बताओ तुम्हें क्या पसंद है, क्या बनाऊँ मैं. तो यानिक सेज दैट सेलिंग बोट्स. सेलिंग बोट्स मतलब जो बोट सेल कर रही होती हैं रिवर पे या सी पे. ही इज़ हैप्पी, ही इज़ एक्साइटेड कि उसकी जो विश थी वो पूरी हो जाएगी अब. सो ही से सेलिंग बोट्स. तो यानिक उनसे पूछता है कि विल यू बी एबल टू ड्रॉ बोट्स फॉर मी. तो वो जो फेमस पेंटर होते हैं, ऑब्वियसली ही विल बी एबल टू ड्रॉ बोट्स बिकॉज ही इज़ अ वेरी फेमस पेंटर, ही इज़ अ वेरी गुड पेंटर. सो ही सेज दैट यस आई विल बी एबल टू ड्रॉ द बोट्स, आई विल ट्राई टू ड्रॉ द बोट्स, ही सेज. ओके, एंड देन वॉट हैपन्स दैट ही स्टार्ट्स ड्रॉइंग. ओके, तो यानिक चुपचाप खड़ा खड़ा देखता रहता है. नाउ वन थिंग दैट आई मिस्ड टेलिंग यू, आई थिंक आई हैव मिस्ड दिस पॉइंट, दैट द फेमस पेंटर ही वॉज सिजेन. ओके, जब सारी बातें चल रही होती हैं, जब अमांडीन उसे बताती है, अमांडीन जब यानिक उस पेपर को फायर प्लेस पे थ्रो कर देता है, उसके बाद अमांडीन से उसे पता चलता है कि ही वॉज द फेमस पेंटर सिजेन. ओके, सो क्या होता है कि यानिक जब इनके घर जाता है, व्हेन ही गोज टू द शैटो ऑल अलोन, ही आस्क्स दैट पर्सन दैट आर यू मसिया सिजेन, आर यू मिस्टर सिजेन. तो वो जो पेंटर होता है वो थोड़ा मतलब कंफ्यूज्ड सा लुक देता है कि मतलब मान लो अगर आपके पास कोई आता है एंड कहता है आर यू सो एंड सो एंड यू आर नॉट दैट पर्सन. ठीक है, तो आप थोड़ा कंफ्यूज सा लुक नहीं दोगे. सो सिमिलर काइंड ऑफ अ लुक दैट पेंटर गिव्स टू यानिक. ठीक है, लेकिन फिर यानिक उनको पूरी स्टोरी बता डालता है, तो वो कहते हैं कि ठीक है मैं पेंटिंग बना दूंगा. ओके, सो वॉट हैपन्स दैट ही ड्रॉज द पेंटिंग एंड यानिक इज़ वेरी हैप्पी टू सी द पेंटिंग. ओके, जब वो पेंटिंग बना रहे होते हैं, इस बीच वो यानिक से थोड़ी बहुत बातचीत करते हैं कि अच्छा तुम कहाँ रहते हो और तुमने सेलिंग बोट्स कहाँ देखे और क्यों पसंद है तुम्हें सेलिंग बोट्स. सच लिटिल टिट्स एंड बिट्स ऑफ टॉक. ओके, सो वॉट हैपन्स, ही आस्क्स लिटिल टिट्स एंड बिट्स एंड वॉट हैपन्स दैट यानिक आंसर्स हिम वाइल ही इज़ ड्रॉइंग, ही इज़ पेंटिंग. ओके, तो वो सेलिंग बोर्ड्स बना देते हैं यानिक के लिए. लेकिन लास्ट में एनी पेंटर, एनी आर्टिस्ट हु वुड
make a painting or a drawing, you must have seen on social media or something, that last में वो अपनी sign करते हैं, ठीक है? कोई अगर painting बना रहा है, उसके बाद वो अपनी sign करते हैं, signatures, and there that painter writes Picasso, ठीक है? Now what happens that Yannick says कि Yannick देखता है कि ये तो Picasso का sign है, ये तो Cezanne का sign है ही नहीं, ठीक है? तो Yannick says that are you not Mr. Cezanne? Means Yannick says कि मुझे लगा कि आप Cezanne हो, I thought you were Mr. Cezanne. तो जो painter रहते हैं वो कहते हैं I wish I was, ठीक है? He says that काश मैं Cezanne होता. Okay, so here the story ends. Okay, at this point the story ends. Now अब Yannick ने क्या किया? Yannick ने Amandine और अंकल Bruno को खुश करने के लिए दोबारा से पेंटिंग बनवाई, ठीक है? दोबारा से वो गया, छोटा ही बच्चा था, वो गया अकेले थ्रू द डीप फॉरेस्ट्स एंड ऑल टू गेट द पेंटिंग डन, गेट द ड्राइंग डन. लेकिन जो पेंटर से उसको बनवाना था, मिस्टर Cezanne, इट वॉज नॉट हिम हु पेंटेड, इट वॉज मिस्टर Picasso. नाउ बोथ Cezanne एंड Picasso, बोथ ऑफ देम आर वेरी फेमस पेंटर्स ऑफ द 20th सेंचुरी, ठीक है? दे बोथ आर वेरी वेरी फेमस, एंड Picasso वॉज इंस्पायर्ड बाय Cezanne. Picasso जो है वो Cezanne से इंस्पायर्ड थे. Now in this story the author, जो author है हमारे Sir Michael Morpurgo, he introduces us to two artists, who are they? Cezanne and Picasso. Okay, both are the authors, both are the sorry painters of the 20th century, and they both are very famous, and Picasso was very respectful towards Cezanne. Another thing is that in the story that we are shown that although the painter to which Yannick came, ठीक है, he was Picasso, he was not Cezanne. Cezanne के पास जाना था Yannick को, but the painter was not Cezanne, he was Picasso, right? ये तो हमने पढ़ा कि वो painter जो थे उन्होंने last में Picasso का sign किया, so he was Picasso and not Cezanne to whom Yannick had to go. लेकिन उन्होंने Yannick की story सुनी and उनके मन में उस story के लिए एक pure feeling आई कि yes, this is a small child and what he should do, he should just fulfill the wish of that child, right? उन्हें उस child की wish को fulfill करना चाहिए. It is the humanist part that is shown in the story, कि जो हमारी humanity है, जो हमारा nature है, जो हमारा kind heart है, that is shown in the story. Like हमें जो normal लोग होते हैं उनके बारे में तो पता ही होता है, लेकिन जो famous लोग होते हैं, like Picasso was a very famous painter himself and he respected Cezanne, okay, but he says to Yannick that how I wish I was Cezanne, like वो Cezanne को respect करते हैं, and he says कि काश मैं Cezanne होता, how I wish that I was Cezanne. Other than that, he just says that when he signs Picasso, at first when Yannick comes to the chateau and talks, when he starts talking to the painter, he already tells him that are you Mr. Cezanne. He starts his conversation with there, and the painter listens to the entire story and he is moved by it. उनको लगता है कि एक बच्चा है, वो आया है अपनी विश लेके, एंड ही शुड फुलफिल इट, राइट? तो उनके हार्ट की जो, उनके मन में जो कोमलता है, जो प्यार है, जो एक ह्यूमन नेचर है, ह्यूमैनिटी है, उसको भी शो किया गया है, ठीक है? क्योंकि हम लोग जो नॉर्मल लोग होते हैं उनके बारे में तो जानते हैं, लेकिन जो फेमस लोग होते हैं वो कैसे होते हैं बाय नेचर, उनका नेचर कैसा होता है, आर दे डू दे मेल्ट टू सच काइंड ऑफ स्टोरीज, तो ऐसा हमें पता चलता है कि येस, दे आर ऑल्सो ह्यूमन्स एंड दे ऑल्सो हैव फीलिंग्स एंड दे ऑल्सो मेल्ट टू दिस थिंग्स, ओके? वो भी जो ऐसी चीज़ें होती हैं उन पे वो भी उन्हें रिस्पेक्ट करते हैं एंड उनके अंदर भी ह्यूमन फीलिंग्स, जो प्यार होता है, जो काइंडनेस होती है, जो नोबिलिटी होती है, वो एक्चुअल में होती है, ओके? So by the end of the story we do not come to know that जो इन में आए थे और जो शैटो में हैं, ठीक है, we do not come to know whether it was Cezanne or whether it was Picasso, but we see that जो Yannick है, he was searching for Mr. Cezanne and he met Picasso and Picasso ने Yannick की विश को fulfill किया, okay? So here it shows the heart of a famous man, of a famous artist, okay? And the writer tries to bring us closer to art, okay? So this was the story, and after this I will send you the question answers.
and the exercises of the story, so you can do it in your books and copies, okay? And meanings also and difficult words also I'll be giving you. So you will write the meanings, the difficult words, and the exercises and the question answers which I will send under the copy work, you have to do in copy. And whatever I will send under the book work, you have to do in book. Okay, so that's all for today. Thank you, students. Have a good day.